जय हिंद साराना। ये जो आप देख रहे हो ये धौली गंगा है जो उत्तराखंड में है। और ये मंदिर श्री भगवान विष्णु नारायण मंदिर है जो कि अलकनंदा और धौली गंगा के संगम पर बना हुआ है। इसका आप दर्शन कर सकते हो। ये उत्तराखंड के चमोली डिस्ट्रिक्ट में है। और यहाँ पर भूतनाथ महादेव मंदिर भी है और इसके पास में प्राचीन भैरवनाथ मंदिर है। और अभी आपको दिखाने जा रहा हूँ अलकनंदा नदी। ये अलकनंदा नदी है और इधर दोनों का मिलन होता है, धौली गंगा और अलकनंदा, और आगे इसका नाम अलकनंदा ही रहता है। जय हिंद साराना।